तमीज से बात करिये मैं सीनिर रोम का और अब संदी भाया चोटे लोकर लग रहे हैं प्रशंसक भी कहा जाता है लेकिन ये शब्द काफी स्रीमित्र फैन वो नहीं होता जो प्रशंसा करता है वो जीता है खेल और खिलाडी दोनों को कई बार जिंदगी बार खिलाडी के खेल चुकने के बात तक और कई बार इससे भी आगे मौत के भी आगे शिजू बाल नंदन ये नाम है एक ऐसे ही फैन का 22 जुलाई 2012 शिजू ने फेस्बुक पर एक फोटो शेयर की विराट तब सिर्फ विराट थे किन कोहली नहीं उस दिन विराट ने वंडे में 12 अशतक मारा था शिजू ने तस्वीर के साथ लिखा विराट विल ब्रेक सचि शिजू ने इसके जवाब में लिखा वेट एंड सी यानि इंतजार करो और देखो ये एक आम इंसान की आमसी फेस्बुक पोश्ट थी क्रिकेट और विराट के बारे में हर रोज लाखों ऐसी पोश्ट होती हैं लोग भूल जाते हैं कोई नहीं देखता लेकिन शिजू फ को दुनिया ने देखा लेकिन शिजू की पोश्ट को सिर्फ चंद लोगों ने इसके बावजूद वो लिखता रहा उसी फेस्बुक पोश्ट के नीचे हर बार जब विराट शतक मारता शिजू की पोश्ट के नीचे एक कॉमेंट होता 14 हुआ 15 हुआ 16 हुआ शतकों की गिं का फैन रुक गया किस्मत ने जिन्दगी ने उसे रोक लिया बी एडिक्टेड टू नथिंग ये शिजू का फेस्बुक स्टेटस इसे आज बायो भी कहते हैं 2018 में शिजू इस नथिंग में विलीन हो गए उनकी मृत्य हो गई शिजू ने कभी लिखा था वेट एंड वाच वो वेट नहीं कर पाए लेकिन जो दुनिया को दिखाना चाहते थे वो उनके बाद भी दुनिया ने देखा शिजू का फेवरेट खिलाडी मैच दर मैच एक नई कहानी लिखता रहा शिजू की गिंती जारी रही 40-41-42 बीच में कुछ उतार चड़ाओ भी आए लेकिन विराट आगे बढ़ते रहे शिजू ये दर्ज करने के लिए दुनिया में नहीं थे लेकिन जब विराट नहीं रुका तो उसका फेवरेट कैसे रुक सकता था साल 2023 आया शिजू को विदा लिये 5 साल हो चुके थे और इस साल विराट ने अपने सबसे बड़े फैन की मुराद पूरी कर दे विराट ने 50 शतक लगा कर सचिन का रिकॉर्ड तोड़ दिया खेल की खुबसूरती कहिए कि विराट को तो दुनिया जानती ही थी लेकिन उनके 50 शतक के बाद लोगों ने शिजू को भी जाना शिजू की पोश्ट अब सोशल मीडिया पर वाइरल है दुनिया देख रही है शेर कर रही है शिजू के पसंदीदा खिलाडी ने लंबे कदम आगे बढ़ा दिये हैं ये आगे चलते रहेंगे शिजू नहीं होंगे लेकिन याद रहेगा सबको कि विराट के कदमों की शिजू ने 11 साल पहले ही सुन लेती नमस्ते मैं सूरज हूँ आपके लिए खुब सूरत श्टोरी लेकीते हमारे साथी कमल ले देखते रहें ललन टॉब स्पोर्ट्स शुक्रिया